नमस्कार, मैं आपके सामने एक और प्रोडक्ट लेके आया हूँ जिस प्रोडक्ट का नाम है कप डॉग प्रोवाइक्वाथ। यह भारत सरकार के आयुष मंत्रालय से सर्टिफाइड प्रोडक्ट है जिसका लोगो आपकी स्किन के ऊपर दिखाई दे रहा है। यह 100% इसमें नेचुरल लिगेंड जा रहा है जो कि आपकी स्किन के ऊपर दिखाई दे रहा है। यह प्रोडक्ट किसी भी प्रकार की खांसी जैसे कि सूखी खांसी, बगलों वाली खांसी, सीने में कफ, गले में खराश, हर तरह की समस्या में यह निदान देता है। यह प्रोडक्ट एक कफ के रोगों के लिए बहुत ही रामबाण औषधि है। इसका सेवन करें और अपनी समस्या का निजात पाएं। आप भारत के किसी भी कोने से हैं, इस प्रोडक्ट को घर बैठे मंगा सकते हैं और अपने समस्या से निजात पा सकते हैं। मेरा नंबर है 7740004522। थैंक यू।